Good evening, students. I'm Hemlata Yadav, your teacher, and I'm going to discuss the next chapter of biotech with you. That is the chapter 12, biotechnology and its application. As you can see, there is a slides in front of you. Biotechnology and its application is the chapter 12. Biotechnology and introduction. It deals with the industrial scale production of biopharmaceutical biological products using genetically modified microbes, fungi, plants. Application of biotechnology include diagnostic therapeutics and genetically modified microbes. It is also including the genetically modified crops for agriculture, processed foods, bioremediation, waste treatment, and energy production. Bacteria, fungi, and animals whose genes have been altered by manipulations are also the area of biotechnology. The three critical research areas of biotechnology providing the best catalyst in the either in the form of improved microbes or pure enzyme. These are the three critical areas. So what you are looking at is the flow chart, which is having the three critical areas: downstream processing technology, creating optimal conditions for the catalyst to act, and it is having the green revolution enhanced production of food. The green revolution succeed in tripling the food supply, increase yields. During the Green Revolution was partly due to the use of improved varieties. So in the Green Revolution time, we have tripled the food supply because of improved crop varieties was used, mainly due to the use of better management practices we have done and the use of agrochemicals. Agrochemicals means biofertilizers and pesticides. Green Revolution was not enough for feeding the growing human population. These agriculture options for increasing and enhancing the food production. There are three methods by which the food production was increased, which was organic agriculture, agrochemical-based agriculture, genetically engineered-based agriculture. These were the things. Uses of significance of GM plant. GM plants have been used full in many ways. GM plants can be useful in many ways to make the crop more tolerant to abiotic stresses, cold, drought, salt, heat. So it was making the plant abiotic stress resistant to reduce the reliance on chemical pesticide. Pest resistance crops can be developed from using the biotech to reduce the post-harvest losses, to increase the efficiency of mineral usage by the plant. This prevents early exhaustion of fertility of the soil, to enhance the nutritional value of food, for example, vitamin A-enriched rice, to create tailor-made plants. So it is also in making the desirable plants according to our own needs, to enhance nutritional values also. We like vitamin-enriched rice. Made specifically to particular purpose. Now read about BT cotton. There is a BT cotton which is developed in the BT toxin quality. BT toxin is a proteinaceous pesticidal protein, insecticidal protein hai, BT cotton. एंड पेस्टिसाइडल प्रोटीन है जो टॉक्सिन बैसिलस थुरिंजेंसिस में से निकलता है. बीटी शॉर्ट में उसे बोलते हैं. एक बैक्टीरियम है नेम द जीन एक्सप्रेसिंग बीटी टॉक्सिन. एक ऐसी जीन है जो कि बीटी टॉक्सिन को एक्सप्रेस कर रही है, जिसे क्राइजीन बोलते हैं, बीटी टॉक्सिन की जीन को. और कैन वी इनकॉर्पोरेट बीटी टॉक्सिन? हाउ कैन वी इनकॉर्पोरेट द बीटी टॉक्सिन? सो वी कैन आइसोलेट द बीटी जीन and we can add it in the BT plants. And then why BT toxin did not kill the Bacillus thuringiensis?
बीडी टॉक्सिन प्रोटीन एग्जिस्ट एज इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन इन द बैसिलस थुरिंजेंसिस। अगर ये एक प्रोटीन है जो एक टॉक्सिक प्रोटीन है, तो ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है उस बैसिलस थुरिंजेंसिस नाम के बैक्टीरिया के अंदर, पर जैसे ही वो किसी पेस्टिसाइड के अंदर आता है तो उसको अल्कलाइन पीएच मिलता है उसके गट में और वो टॉक्सिक बन जाता है। सम स्ट्रेन ऑफ बैसिलस थुरिंजेंसिस इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन पर्टिकुलर फेज ऑफ देयर ग्रोथ दैट किल्ड लेपिडॉप्टेरियन टोबैको बड वॉर्म एंड आर्मी वॉर्म्स। लेपिडॉप्टेरियन टोबैको बड वॉर्म आप देख रहे हो, ये टोबैको बड वॉर्म है, आर्मी वॉर्म है, बीटल्स हैं, कुछ फ्लाइज हैं, मॉस्किटोज हैं। हाउ डज बीटी टॉक्सिन किल इंसेक्ट्स? इंजेशन ऑफ बीटी टॉक्सिन बाय इंसेक्ट्स मेड देम गेट किल्ड बिकॉज द इंजेशन व्हेन द बीटी टॉक्सिन गोज इनटू द गट ऑफ द बैक्टीरिया, दिस इज द साइकिल हाउ द बीटी टॉक्सिन विल एक्ट। द बीटी टॉक्सिन व्हेन इंजेस्टेड बाय द इंसेक्ट देन बीटी टॉक्सिन पासिस इनटू गट ऑफ द इंसेक्ट। एक्टिवेशन एंड सोल्युबिलाइजेशन ऑफ द बीटी टॉक्सिन अकर्स देन बीटी टॉक्सिन बाइंड्स टू द गट एपिथीलियम और टू द सर्फेस ऑफ द मिड गट। तो वेन इट गोज इन साइड द मिड गट एपिथीलियम इट बाइंड्स टू द सर्फेस ऑफ द मिड गट एपिथीलियम, इट क्रिएट्स द पोर इन द गट कॉजिंग द स्वेलिंग इन द लाइसिस एंड डायग्राम इज हेयर। इंजेशन व्हेन इट इंजेसिस द पीएच ऑफ द प्रोटॉक्सिन इज चेंज्ड एंड व्हेन द एक्टिवेशन इज अकर्ड इन द प्रोटीएज देन द ब्लैक पार्ट इज रिमूव्ड एंड इट बिकम एक्टिवेटेड इट्स बाइंडिंग रिसेप्टर्स इंसेक्ट के गट के एपिथीलियम की लाइनिंग में वो अटैच हो जाता है एंड देन इट कॉजेज द गट इंसेक्ट इंसेक्ट डेथ और ये इंसेक्ट की डेथ कर देता है। तो ये प्रोसेस होता है बीटी टॉक्सिन का। बीटी प्लांट बीटी टॉक्सिन जीन क्राई जीन हैज बीन आइसोलेटेड फ्रॉम द बैसिलस थुरिंजेंसिस एंड इनकॉर्पोरेटेड इनटू द टू प्रोड्यूस बीटी प्लांट्स एंड नाउ बीटी प्लांट हैव इनकॉर्पोरेटेड इनटू एक्सप्रेसिंग द बीटी टॉक्सिन जीन। बीटी कॉटन भी डेवलप हो चुका है, बीटी प्लांट्स भी डेवलप हो चुके हैं और भी बीटी पोटैटो बीटी टोमेटोज आर प्रोड्यूस बीटी कॉर्न इज प्रोड्यूस्ड। तो बीटी प्लांट्स में बीटी टॉक्सिन की जीन इनकॉर्पोरेट कर दी गई है एंड बीटी प्लांट रेजिस्टेंट होते हैं इंसेक्ट्स के विदाउट द नीड ऑफ इंसेक्टिसाइड, उनको इंसेक्टिसाइड की जरूरत नहीं होती है। द चॉइस ऑफ द जीन डिपेंड ऑन द क्रॉप एंड द टारगेटेड पेस्ट। हम कौन सी जीन डालेंगे क्राई जीन वो डिपेंड करेगा कि हम किस इंसेक्ट को मारना चाहते हैं। अराउंड 200 इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक प्रोटीनेशियस बीटी टॉक्सिन कोडेड बाय क्राई जीन। 200 करीब बीटी टॉक्सिन कोडेड होते हैं क्राई जीन से। फॉर एग्जाम्पल प्रोटीनेशियस टॉक्सिन इनकोडेड बाय क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए सी ए बी। क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए बी कंट्रोल करते हैं कॉटन बॉल वॉर्म्स को। सो दैट इज द जीन विच इज स्पेसिफिक फॉर द कॉटन बॉल वॉर्म्स विच इज क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए बी। इट कंट्रोल द कॉटन बॉल वॉर्म। क्राई वन ए बी कंट्रोल द कॉर्न बोरर। नाउ बीटी कॉटन प्रोसेसेस बीटी टॉक्सिन। बीटी कॉटन इज पोजेसिंग द बीटी टॉक्सिन जीन्स आइसोलेटेड फ्रॉम बैसिलस थुरिंजेंसिस टू कंट्रोल द कॉटन बॉल वॉर्म्स। बीटी कॉटन आर इनकॉर्पोरेटेड विद द क्राई जीन को किस में इनकॉर्पोरेट, कौन सी क्राई जीन को इनकॉर्पोरेट करा जाता है कॉटन बॉल वॉर्म को? क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए बी। ये नॉर्मल कॉटन बॉल है और एक कॉटन बॉल डिस्ट्रॉयड बाय बॉल वॉर्म है। सो क्राई वन ए सी एंड क्राई टू ए बी उसे डिस्ट्रॉय करते हैं कॉटन की बॉल को। हेल्दी बॉल वॉर्म बॉल ऐसी दिखती हैं कॉटन की, भरी हुई रहती हैं वो कॉटन से। एंड नाउ दिस वाज द फर्स्ट एग्जांपल ऑफ द इंसेक्ट रेजिस्टेंस प्लांट।
which is developed by adding the BT gene, Bacillus thuringiensis cry gene, into the plants. Now coming to the nematode resistance, several nematode parasites, plants and animal, including the human beings. So बहुत सारे ऐसे plants और animals हैं और human beings भी हैं जिनको जिनसे इन्फेक्ट होते हैं. प्लांट के रूट्स में बहुत सारे राउंड वॉर्म लग जाते. मेल्यूडगाइनी इनकॉग्निशिया एक निमेटोड है जो कि रूट्स को इन्फेक्ट करती है टोबैको की और ग्रेट रिडक्शन कर देती है यील्ड में. टोबैको नहीं ग्रो हो पाता आरएनए इंटरफेरेंस की वजह से, आरएनए आई की वजह से, आरएनए साइलेंसिंग की वजह से प्रिवेंट किया गया है इसका इन्फेस्टेशन, इसको रोका गया है. तो आरएनए इंटरफेरेंस एक टेक्निक हो गई बायोटेक्नोलॉजी में कि जो किसी राउंड वर्म की ग्रोथ को रोक रही है. मेल्यूडगाइनी इनकॉग्निशिया ऑफ टोबैको नोबल स्ट्रेटेजी है ये प्लांट जेनेटिक्स में यूज होने वाली आरएनए इंटरफेरेंस. आरएनए इंटरफेरेंस आरएनए साइलेंसिंग को भी कहते हैं. जैसे आरएनए इंटरफेरेंस होता है सेलुलर डिफेंस का मेथड है किसी भी ऑर्गेनिज्म में, वो सेलुलर डिफेंस के रूप में होता है. आरएनए इंटरफेरेंस एक मेथड है जिससे साइलेंसिंग करी जाती है स्पेसिफिक एमआरएनए की. प्रिवेंशन ट्रांसलेशन ऑफ द एमआरएनए ड्यू टू द फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए मॉलिक्यूल, ताकि वो ट्रांसलेशन को रोके कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए मॉलिक्यूल को, इसीलिए हम आरएनए इंटरफेरेंस कराते हैं. और यहाँ पर आप देख भी रहे हो एक आरएनए है, जब डीएनए हेलिक्स है उसमें से ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसक्रिप्शन होने की वजह से एक आरएनए तो उसने बनाया, बट अगर हमने दूसरे स्ट्रैंड की भी जीन उस प्लांट के थ्रू डाल दी तो वो जब प्लांट का मटेरियल कोई निमेटोड इंगल्फ करेगा तो दूसरे से भी वो कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए बनाएगा, जिसकी वजह से दोनों आरएनए जब पेयर हो जाएंगे तो ट्रांसलेशन रुक जाएगी. नो प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन पॉलीमर ऑफ अमीनो एसिड्स नहीं बन पाएंगे. एसेंशियल प्रोटीन जब नहीं बनेंगे किसी भी वॉर्म के तो वो मर जाएंगे. इट प्रिवेंट द ट्रांसलेशन ऑफ एमआरएनए इन द नेमेटोड, स्टॉप द प्रोडक्शन ऑफ एसेंशियल प्रोटीन्स लाइक एंजाइम्स, किसी भी एसेंशियल प्रोटीन को बनना रोक देता है, एंजाइम्स को, हार्मोन्स को. एंड मेल्यूडगाइनी इनकॉग्निशिया रूट नॉट नेमेटोड है ये, और ये निमेटोड इसकी वजह से मर जाता है जब उसका एसेंशियल प्रोटीन नहीं बन पाता. द सोर्स ऑफ द कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कुड फॉर्म एन इन्फेक्शंस बाय रेट्रोवायरसेस. सो इसको हम कैसे इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, हमेशा हम रेट्रोवायरसेस के थ्रू डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं. मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स यानी जंपिंग जीन ट्रांसपोजोन्स के थ्रू भी हम रेप्लिकेट करा सकते हैं. ऐसे ट्रांसपोजोन के अंदर हम नेमेटोड एसेंशियल प्रोटीन की जीन डाल सकते हैं जो कि आरएनए ट्रांसपोजोन हो, जो कि डीएनए में कन्वर्ट होकर उसके बाद वो अपने प्रोटीन को बनाए. होस्ट प्लांट इनकॉर्पोरेटेड डबल स्ट्रैंडेड आरएनए ट्रिगर्स द प्रोटेक्शन अगेंस्ट द नेमेटोड. होस्ट प्लांट जिस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाता है वही ट्रिगर करता है प्रोटेक्शन अगेंस्ट नेमेटोड, नेमेटोड के अगेंस्ट प्रोटेक्शन करता है. टिपिकल कंट्रोल प्लांट्स ट्रांसजेनिक प्लांट रूट 5 days आफ्टर द डेलिबरेट इन्फेक्शन ऑफ नेमेटोड बट प्रोटेक्टेड थ्रू नॉवल मैकेनिजम्स. नॉवल मैकेनिजम्स के थ्रू हम नेमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट नोवल मैकेनिज्म यहाँ आरएनए इंटरफेरेंस का है. यहाँ एक डायग्राम दे रखा है बैक्टीरियम वेक्टर के थ्रू हमने डबल आरएनए डाल दिया, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए कैसे बनवा दिया क्योंकि बैक्टीरियल प्लाज्मिड के थ्रू हमने आरएनए की कॉम्प्लीमेंट्री जीन डाल दी जिसने आरएनए, या हम बैक्टीरियम वेक्टर के थ्रू डबल स्ट्रैंडेड आरएनए भी प्लांट सेल में डाल सकते हैं. या हम कॉम्प्लीमेंट्री जीन किसी के रेट्रोवायरस के थ्रू भी इसके अंदर प्लांट सेल के अंदर इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं. हमारा एम ये है कि वो अंदर जाकर प्लांट सेल के अंदर डबल स्ट्रैंडेड आरएनए क्रिएट कर दे जिसको
डाइसर क्या कर देगी, ब्रेक कर देगी, और वो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए अपटेक जब ब्रेक हो जाएगा, सिंगल स्ट्रैंडेड हो जाएगा, तो उसके बाद उसको मेल्योडगाइनी सिंगल इंटरफेयरिंग आरएनए को, स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए को इंगल्फ कर लेगा, और वो स्मॉल इंटरफेयरिंग आरएनए जाकर टारगेट एमआरएनए को भी साइलेंस कर देगा, और वहां पर उसको भी ब्रेक करने में आरएनए इंड्यूस साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स बना देगा जो क्लीव कर देगा, टारगेट आरएनए को क्लीव करा देगा। तो ये पूरा मैकेनिज्म होता है, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। एंड आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनए आई एंड द पेस्ट रेजिस्टेंस जीएम प्लांट्स यूजिंग द एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर नीमेटोड स्पेसिफिक जीन वर इंट्रोड्यूस इनटू द होस्ट प्लांट। तो नीमेटोड की स्पेसिफिक जीन्स इंट्रोड्यूस करी गई होस्ट प्लांट के अंदर, एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर के अंदर नीमेटोड स्पेसिफिक जीन्स इंट्रोड्यूस हुई, और इंट्रोड्यूस करने के बाद डीएनए प्रोड्यूस बोथ सेंस एंड एंटी सेंस आरएनए इन द होस्ट सेल। तो नीमेटोड स्पेसिफिक जीन से दोनों एंटी सेंस आरएनए और सेंस आरएनए भी बनवाया गया, और दोनों कॉम्प्लीमेंट्री थे, तो उन्होंने डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना दिया, इसने आरएनए इंटरफेरेंस शुरू करा दी, साइलेंस हो गया स्पेसिफिक एमआरएनए ऑफ द नीमेटोड। द सीक्वेंस दैट द पैरासाइट कुड नॉट सर्वाइव ट्रांसजेनिक होस्ट एक्सप्रेसिंग द स्पेसिफिक इंटरफेरेंस आरएनए, ऐसा सीक्वेंस पैरासाइट जो सर्वाइव नहीं कर पाए ट्रांसजेनिक होस्ट एक्सप्रेसिंग स्पेसिफिक इंटरफेयरिंग आरएनए, ट्रांसजेनिक प्लांट देयरफॉर गॉट इटसेल्फ प्रोटेक्टेड फ्रॉम द पैरासाइट। बायो टेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन मेडिसिन, द रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी प्रोसेस हैव मेड इमेंस इंपैक्ट इन द एरिया ऑफ हेल्थ केयर बाय इनेबलिंग द मास प्रोडक्शन ऑफ सेफ एंड मोर इफेक्टिव थेरापेटिक ड्रग्स। द रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी प्रोसेस, ये इमेंस इम्पैक्ट है इसका हेल्थ केयर के ऊपर, ये मास प्रोडक्शन कराती है सेफ और मोर इफेक्टिव थेरापेटिक ड्रग के। द रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक डू नॉट इंड्यूस अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज, ये अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्सेज को इंड्यूस नहीं करते रिकॉम्बिनेंट प्रोडक्ट जो होते हैं। और जैसे कि पहले हम पिग और कैटल से इंसुलिन लेते थे, वो रिएक्शंस कर देता था, तो रिकॉम्बिनेंट में जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाया है, वो किसी भी तरह का रिएक्शन शो नहीं करता है। एंड 30 रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन ऐसे बनाए जा चुके हैं एंड अप्रूव भी करे जा चुके हैं यूजिंग ओवर द वर्ल्ड एंड इंडिया। 12 ऑफ द थेरापेटिक प्रोटीन्स आर प्रेजेंटली बीन मार्केटेड मेडिसिन और थेरेपी दैट क्योर्स द डिजीज इज कॉल्ड एज इन द मेडिसिन वी डू द थेरेपी दैट क्योर द डिजीज। तो मेडिसिन इज अ फील्ड इन विच द थेरेपी इज टू क्योर द डिजीज एंड रिलीव द पेन। एंड फील्ड ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ द बायोटेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर, बायोटेक्नोलॉजी के फील्ड जो एप्लीकेशन के एग्रीकल्चर है, मेडिसिन है, जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल्स है, ट्रांसजेनिक एनिमल जिन्हें कहा जाता है, एग्रीकल्चर में जनरली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं, बीटी कॉटन जैसे हमने पढ़ा, जो क्रायोजीन उसके अंदर इनकोड हो रही है, मेडिसिंस, रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक आरडीएनए, वैक्सीन्स, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन प्रोड्यूस्ड बाय यूजिंग ईस्ट, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन भी बनाई गई है मेडिसिन के फील्ड में, रिकॉम्बिनेंट थेरापेटिक बनाया गया, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बताया बनाया गया है, एंड मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस टेक्निक्स पीसीआर एलाइजा ऑटो रेडियोग्राफी, ये सब रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पर डिपेंड है। जीन थेरेपी फॉर हेरिडिटरी डिजीज, जीन थेरेपी भी करी जा सकती है हेरिडिटरी डिजीज के लिए, ऐसी डिजीज जो कि जेनेटिकली हैं उनकी करी जा सकती है थेरेपी। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है जीएमए और ट्रांसजेनिक एनिमल्स, जीएम माइस 95%, जीएम काउ, जीएम शीप, जीएम फिश, ये सब बनाए गए हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। माइस सबसे ज्यादा बनाए गए, 95% माइस बनाए गए हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड, जेनेटिकली मॉडिफाइड काउ भी बनाई गई है, और जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रो शीप बनाई गई है। यूज ऑफ जीएम, जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल्स के यूज क्या है, फिजियोलॉजी और डेवलपमेंट पढ़ने के लिए, टॉक्सिसिटी केमिकल सेफ्टी ऑफ ड्रग्स पढ़ने के लिए, वैक्सीन सेफ्टी पढ़ने के लिए, क्योंकि मार्केट में आने से पहले ड्रग को हम एनिमल्स पे ट्राई करके देखते हैं।
और तब अगर उनमें सेफ रहती हैं तभी वो मार्केट में आ सकती हैं, उनके पूरे क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं टू प्रोड्यूस बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन टू ट्रीट एम्फाइसीमा। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन बनवाई जाती है ताकि हम एम्फाइसीमा नाम की बीमारी से बच सके। अल्फा लैक्टोल्ब्यूमिन एक रोजी काओ के अंदर मिल्क 1997 में रोजी नाम की एक ऐसी काओ बनाई गई है जिसके अंदर अल्फा लैक्टोल्ब्यूमिन नाम का मिल्क के अंदर प्रोटीन पाया जाता है जो कि ह्यूमन बेबीज को फीड करने के लिए वो है, केपेबल है। उसके मिल्क में 2.4 ग्राम्स पर लीटर अल्फा लैक्टोल्ब्यूमिन मिलता है जो 1997 में रोजी काओ जो स्पेशली बनाई गई। इंसुलिन एज रेकमेंडेड थेरापेटिक्स इन मैनेजमेंट ऑफ एडल्ट ऑनसेट ऑफ डायबिटीज इज पॉसिबल बाय टेकिंग इंसुलिन एट रेगुलर टाइम इंटरवल। हम इंसुलिन का अगर इंजेक्शन लेते हैं, इंसुलिन की दवाइयाँ खाते हैं तो हम डायबिटीज को आने से रोक सकते हैं। इंसुलिन एक्सट्रैक्ट किया जाता था पहले पेनक्रियाज से और सॉर्टेड कैटल और पिग्स से, और अब इससे की वजह से पेशेंट्स में एलर्जी हो जाती थी, अदर टाइप ऑफ रिएक्शन आते थे फॉरेन प्रोटीन के। दीज डेज लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ इंसुलिन इज अचीव्ड बाय बैक्टीरिया यूजिंग आरडीएनए टेक्नोलॉजी, और अब हम बैक्टीरिया को यूज के आरडीएनए टेक्नोलॉजी से हम लार्ज स्केल प्रोडक्शन कराते हैं इंसुलिन का। स्ट्रक्चर ऑफ इंसुलिन इंसुलिन कंसिस्ट ऑफ टू शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड चेन। इंसुलिन दो छोटी पॉलीपेप्टाइड चेन का मिलके बना है, चेन ए और चेन बी, जो चेन डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ी रहती है। मैमल्स में इंक्लूडिंग ह्यूमन में इंसुलिन सिंथेसाइज करा जाता है पहले प्रो हार्मोन के फॉर्म में, प्रो इंसुलिन के फॉर्म में, विच कंटेन एक्स्ट्रा स्ट्रेच ऑफ सी पेप्टाइड, जिसके अंदर सी पेप्टाइड का एक और जोड़ होता है बीच में। यहाँ डायग्राम के अंदर ब्लू कलर से दिखा रखा है सी पेप्टाइड, लाइट ब्लू कलर से दिखा रखा है ए, और व्हाइट कलर से ग्रे कलर से दिखा रखा है बी पेप्टाइड। सो मैच्योर इंसुलिन में ए चेन विल बी चेन स्मॉल चेन 20 अमीनो एसिड एंड बी चेन विल बी बिग 31 अमीनो एसिड, और बोथ विल बी हैविंग द डाइसल्फाइड ब्रिजेस। सो दिस इज द वे द इम फ्रॉम इमेच्योर द मैच्योर फ्रॉम प्रो इंसुलिन इंसुलिन इज प्रोड्यूस्ड बाय रिमूविंग द सेगमेंट ऑफ सी पेप्टाइड। मेच्योरेशन ऑफ प्रो इंसुलिन इन टू इंसुलिन आफ्टर रिमूवल ऑफ सी पेप्टाइड। दिस इज द बुक डायग्राम एनसीआरटी डायग्राम। यू कैन सी प्रो इंसुलिन ए पेप्टाइड इज देयर एंड इन बिटवीन द सी पेप्टाइड इज प्रेजेंट एंड देन ग्रीन कलर बी पेप्टाइड इज प्रेजेंट। व्हेन द ए पेप्टाइड इज जॉइंड विद द बी पेप्टाइड देन द इंसुलिन इज प्रोड्यूस। सी पेप्टाइड इज नॉट प्रेजेंट इन द मैच्योर इंसुलिन के अंदर नहीं प्रेजेंट होता सी पेप्टाइड। सो सी पेप्टाइड को कट करके अलग कर देते हैं। जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन कैसे बनाया जाता है? एलिली कंपनी ऑफ अमेरिका 1983 प्रोड्यूस जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। एलिली कंपनी ने जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाया। सबसे पहले उन्होंने जीन कोडिंग ए पेप्टाइड उनको उसने एक प्लाज्मिड के अंदर डाला अटैच करके, और फिर बी पेप्टाइड की जीन को उसने प्लाज्मिड के अंदर डाला, और दोनों की जीन को उसने अलग अलग बैक्टीरियाज में डाला है और वहां उन्हें ग्रो करा रहे हैं, और ग्रो कराने के बाद लार्ज अमाउंट में ए और बी पेप्टाइड उनसे एक्सट्रैक्ट करके फिर डाइसल्फाइड बॉन्ड बना रहे हैं। जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन एली लिली कंपनी अमेरिकन कंपनी प्रोड्यूस जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन एज फॉलोज। प्रिपेयर टू डीएनए सीक्वेंसेज इंकोडिंग द ए जीन एंड द बी चेन ऑफ द ह्यूमन इंसुलिन। प्रोड्यूस्ड दीज डीएनए इन प्लाज्मिड ऑफ ई कोलाई टू प्रोड्यूस इंसुलिन चेन, एंड देन चेन ए एंड बी वर प्रोड्यूस सेपरेटली ऑन द ई कोलाई एंड एक्सट्रैक्टेड। द टू चेन्स वर कम्बाइंड टू क्रिएट डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्म्ड ह्यूमन इंसुलिन। दोनों चेन क्या होती हैं, कम्बाइंड कर लेती हैं, डाइसल्फाइड बॉन्ड बना लेती हैं और ह्यूमन इंसुलिन बन जाता है इस तरह से। टू चेन्स वर कम्बाइंड बाय क्रिएटिंग डाइसल्फाइड बॉन्ड फॉर्म ह्यूमन इंसुलिन। जीन थेरेपी हेल्प इन करेक्शन ट्रीटमेंट ऑफ जेनेटिकली जीन डिफेक्ट हैज बीन डायग्नोस्ड इन द चाइल्ड एम्ब्रियो। जीन थेरेपी नॉर्मल जीन आर इंसर्टेड इन द डिलीवर्ड इन टू पेशेंट सेल एंड टिश्यू ऑफ द इंडिविजुअल और एम्ब्रियो टू ट्रीट हेरिडिटरी डिजीज। तो नॉर्मल जो सेल्स हैं उनके अंदर नॉर्मल जीन डाली जाती है ताकि फॉल्टी जीन रिप्लेस करी जा सके, हेरिडिटी प्रॉब्लम उसकी सही करी जा सके।
और नॉन फंक्शनल जीन अब फंक्शनल हो सके. नॉन फंक्शनल जीन लीडिंग टू हेरिडिटरी डिजीज. जीन थेरेपी 14 सितंबर 1990 में सबसे पहले फर्स्ट क्लिनिकल थेरेपी वॉज गिवन टू अशांति डी सिल्वा एट एज ऑफ 4 ईयर ओल्ड विद एडेनोसाइन डीएमिनेज एडीए डेफिशिएंसी एंड शी वॉज सर्वाइव्ड बिकॉज ऑफ दैट जीन थेरेपी एंड बिकॉज ऑफ टाइमली गिविंग ऑफ द जीन थेरेपी एट द एज ऑफ 4. एडीए डेफिशिएंसी इज कॉज ड्यू टू द डिलीशन ऑफ द जीन फॉर एडिनोसिन डीएमिनेज. एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम इज क्रूशियल फॉर द इम्यून सिस्टम टू फंक्शन. एडिनोसिन डीएमिनेज डेफिशिएंसी कैन बी ट्रीटेड इन द चिल्ड्रन बाय डेफिशिएंसी को ट्रीट कुछ हद तक किया जा सकता था बट द इम्पॉर्टेंट सॉल्यूशन वॉज टू रिप्लेस द जीन बाय द हेल्दी जीन. एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी फंक्शनल एडीए दे दी जाती थी इसमें एंजाइम इंजेक्शन के रूप में बट वो थोड़ी देर के लिए चलती थी फिर खत्म हो जाती थी. और फंक्शनल एडीए जीन को जब दिया गया इनकॉर्पोरेट कर दिया गया तब वो थोड़ा दिन ज्यादा चलती थी. बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एंड एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी अप्रोचेज आर नॉट कम्प्लीटली क्योरेटिव. जीन थेरेपी द पेशेंट्स ओन लिम्फोसाइट्स फ्रॉम द ब्लड ऑफ द पेशेंट इज टेकन इन द कल्चर एंड इन द लेबोरेटरी इन विट्रो एंड देन फंक्शनल एडीए सीडीएनए इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू दीज लिम्फोसाइट्स यूजिंग अ रेट्रोवायरल वेक्टर. द एडीए कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू दीज लिम्फोसाइट यूजिंग रेट्रोवायरल वेक्टर. फंक्शनल लिम्फोसाइट्स आर रिटर्न इनटू द पेशेंट. जेनेटिकली अल्टर्ड लिम्फोसाइट्स वर रिटर्न बिकॉज दे हैव टेकन द फॉल्टी लिम्फोसाइट्स एंड देन दे हैव इन्फेक्टेड देम विद रेट्रोवायरस हैविंग ए हेल्दी एडीए जीन. देन द टी लिम्फोसाइट फ्रॉम शांति दी सिल्वा वर टेकन एंड इन देम द रेट्रोवायरल वेक्टर वर यूज्ड टू ट्रांसफर एडीए जीन एंड देन दीज मॉडिफाइड बोन मैरो सेल्स वर अगेन इम्प्लांटेड इन लिम्फोसाइट्स वर अगेन इम्प्लांटेड इनटू द प्रोड्यूस एडीए हेल्दी एडीए. पेशेंट्स रिक्वायर पीरियोडिक इन्फ्यूजन्स ऑफ सच जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट एंड लिम्फोसाइट्स आर नॉट इम्पोर्टेंट. लिम्फोसाइट्स की भी कुछ एज होती है उस टाइम पीरियड तक लिम्फोसाइट जिंदा रहते हैं. परमानेंट क्योर ऑफ एडीए डेफिशिएंसी. परमानेंट क्योर क्या है जीन थेरेपी का? जीन थेरेपी कुड बी परमानेंट क्योर इफ द जीन आइसोलेटेड फ्रॉम द बोन मैरो सेल प्रोड्यूसिंग एडीए इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू द सेल्स एट द अर्लीस्ट एम्ब्रियोनिक स्टेज. अगर हम बोन मैरो की लिम्फोसाइट्स के सेल की जीएनए को हेल्दी डीएनए को एडीए जीन के अगर हम एम्ब्रियो के सेल्स में डाल दें तो हम अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में डाल दें तो हम परमानेंट क्योर कर सकते हैं. मॉलिकुलर डायग्नोसिस. मॉलिकुलर डायग्नोसिस में अदर इफेक्टिव ट्रीटमेंट ऑफ अ डिजीज अर्ली डायग्नोसिस अंडरस्टैंडिंग ऑफ पैथोफिजियोलॉजी इज वेरी इंपॉर्टेंट. प्रेजेंस ऑफ पैथोजन बैक्टीरिया वायरस नॉर्मली सस्पेक्ट ओनली when the pathogen has produced disease symptom. By this time the concentration of pathogen is already very high and early detection is not possible using conventional methods of diagnosis. serum urine blood ye hame jaldi result nahi de sakte but hame polymerase chain reaction enzyme link immunofilament aise autoradiography fast result dete hain. pcr को हम molecular diagnosis की तरह use करते हैं when the symptom of the disease are not yet visible. तब सिम्टम्स अभी आए भी नहीं है तब तक भी हम पीसीआर को यूज कर सकते हैं क्योंकि पीसीआर एम्पलीफाई करता है न्यूक्लिक एसिड्स को. पीसीआर डिटेक्ट करने के लिए यूज होता है म्यूटेशंस. जीन्स के अंदर अगर कोई म्यूटेशन है तो उसे डिटेक्ट करता है कैंसर पेशेंट के अंदर. एंड पीसीआर इज अ पावरफुल टेक्निक टू आइडेंटिफाई द मेनी जेनेटिक डिसऑर्डर्स. एंड नाउ ऑटो रेडियोग्राफी इज मॉलिकुलर डायग्नोसिस. ऑटो रेडियोग्राफी हेल्प इन डायग्नोसिस ऑफ जेनेटिक डिसऑर्डर ड्यू टू द म्यूटेशन ऑफ द जीन. जो भी म्यूटेशन हुई होती है ऑटो रेडियोग्राफी में समझ में आ जाती है. रेडियो लेबल्ड प्रोब कॉम्प्लीमेंट्री को नॉर्मल डीएनए को दिया जाता है एंड प्रोसेस ऑफ द डायग्नोसिस ऑफ जेनेटिक डिसऑर्डर ड्यू टू म्यूटेशन ऑफ द जीन बाय ऑटो रेडियोग्राफी. सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए आरएनए वाज टैग्ड विद द रेडियो एक्टिव प्रोब molecule. The radioactive probed single stranded RNA allowed to hybridize to its complementary DNA in the clone of the cell.
एंड प्रोब सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए और डीएनए रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से लिंक करा के 32p और 35s से देन क्लोन ऑफ द सेल डिटेक्टेड यूजिंग रेडियोग्राफी रिजल्ट द क्लोन हैविंग द म्यूटेटेड जीन विल नॉट अपियर ऑन द फोटोग्राफिक एक्सरे फिल्म. म्यूटेशन वाली जीन से वो पेयर नहीं होगा, वो दिखाई नहीं देगा एक्सरे फिल्म पे कॉम्प्लीमेंट्री, क्योंकि उसका नॉर्मल जीन से वो पेयर नहीं होगा. ऑटो रेडियोग्राफी मॉलिकुलर डायग्नोसिस टेक्निक है जो म्यूटेशन ऑफ जीन की वजह से डिसऑर्डर होते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए होती है ये. एंड सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जेनेटिक डिसऑर्डर्स ड्यू टू म्यूटेशन ऑफ द जीन ऑटो रेडियोग्राफी कैन बी आइडेंटिफाइड एंड इट इज टैग्ड बाय द रेडियो लेबल्ड मॉलिक्यूलर प्रोब. द रेडियो लेबल्ड probe single stranded DNA, single stranded RNA is allowed to hybridize to complementary DNA clone of the cells detected using autoradiography. Result, the clone having a mutated gene will not appear on the photographic film because the probe will not have complementarity with the mutated gene. The ELISA as the molecular diagnosis enzyme-linked immunosorbent assay is ELISA is based on the antigen antibody reactions. Infection of by pathogen can be detected. And infection of by pathogen can be detected by the presence of antigen protein, glycoprotein, etc. By detecting the antibodies synthesized against the pathogen. Now, transgenic animal, ये आपके last में इतने सारे processes के लिए use होते हैं transgenic animals, normal physiology पढ़ने के लिए, disease की study करने के लिए, and to produce biological product, to test vaccine safety, इतनी सारी चीजों के लिए use होती हैं. ट्रांसजेनिक एनिमल केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग के लिए भी. ये आपको आपकी बुक में लास्ट में दिए हुए हैं 4-5 ऑप्शंस जिसमें सभी एनिमल्स का नाम दिया हुआ है एंड देन ट्रांसजेनिक माइस के बारे में बताया हुआ है और पूरे मेथड बताने के बाद एथिकल इश्यूज का कुछ टॉपिक है जिसमें टर्मिनोलॉजी रिलेटेड टू एथिकल इश्यूज क्या सही है रिसर्च करना बायोटेक्नोलॉजी में या कोई रिसर्च कितना सही रहेगा उसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स क्या होंगे समाज को लेकर वो इसमें डिस्कस किया जाता है एथिकल इश्यूज में. कहीं कोई बाद में जाके बायोडाइवर्सिटी पे कोई नेगेटिव इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा बायो रिसोर्सेज को लूट ले जाना मल्टीनेशनल कंपनी के थ्रू एंड विदाउट प्रॉपर पेमेंट और अथोराइजेशन टू कंसर्न पीपल इज कॉल्ड बायो पायरेसी. रीड द सेक्शन 12.4 एथिकल इश्यूज. एंड देन यूएस पेटेंट ट्रेडमार्क ऑफिस ने बासमती के लिए किस तरह से पेटेंट ले लिया बिकॉज वी वर अनअवेयर. सो इसीलिए इंडिया की गवर्नमेंट जनरल ऑफ पेटेंट्स डिजाइन ट्रेड मार्केटिंग डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल पोल्यूशन प्रमोशन मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. तो पेटेंट IPI एंड पेटेंट इंडिया. सो यहाँ पर एथिकल इश्यूज के वक्त ये चैप्टर यहाँ एंड हो जाता है. तो इसमें हमने ये समझा कि किस तरह से एथिकल इश्यूज से रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं. ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में देखा एंड ट्रांसजेनिक एनिमल को स्टडी में वैक्सीन सेफ्टी में हेल्प करते हैं बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाते हैं. तो इस तरह से हमें समझ में आया इस चैप्टर में कि इस चैप्टर में एप्लीकेशंस के बारे में ये चैप्टर था एंड मेडिसिन के फील्ड में एग्रीकल्चर के फील्ड में डायग्नोस्टिक के फील्ड में बहुत सारे एप्लीकेशन हैं बायोटेक्नोलॉजी के जिसमें हमने ADA की बारे में पढ़ा कि किस तरह ADA की फंक्शनल जीन डाल दी गई अशांति द सिल्वा के बॉडी में. तो इस तरह इसके साथ हमारा चैप्टर फिनिश होता है. आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा एंड आप लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को. For more such videos, thank you. Like, share, and subscribe. Happy learning to you. And in this channel, you find class 8 to class 12 biology and science topics. So you can also share them with your friends having studying in the class 8, 9th, 10th, 11th, and 12th. Thank you. This is a study channel of Hemlata Yadav, Science Line. Thank you. Share, subscribe, and hit the like button.